Assalamu alaikum. In the course Plant Systematics, our today's topic is classification. Why classification is necessary, importance of predictive values, history of classification, and different systems of classification along with one example. So first of all, we will see what is classification. Plant classification is defined as the arrangement or placing of known plants in taxonomic groups according to their observed similarities, including division, class, order, family, genus, and species. Scientific classification follows a system of rules that standardizes the results and groups successive categories into a hierarchy. Then why classification is necessary? This is necessary because it is the universal language of communication. It mainly enables us to study the diverse forms of living organisms in a systematic manner. It also helps us in easy identification of unknown species, grouping of new organisms with the existing ones, with the already grouped organisms, assigning names to organisms, that is nomenclature, providing a common reference for those which are already identified. Then importance of predictive value. Predictive value ये होती है कि आप predict कर रहे हैं कोई भी new species जो already discovered नहीं है, already classified नहीं है, वो हमने देखी है, तो उसको predict किया जाता है. Scientists उसको predict करते हैं कि इसके leaves इस तरह के हैं, इस shape के हैं, या इस characters के हैं, तो ये या फिर इसका flower जो है वो इस character का है, तो maybe ये flower class से belong करती हो. जैसे papilionaceae के flower papilionaceous होते हैं, specific होते हैं, उनके flowers को देख के ही हम पहचान जाते हैं, बाकी characters को बाद में study करते हैं. तो इसी तरह से कोई specific character जो है वो किसी भी unknown organism का वो predict करता है. Scientists उसकी base पे predict करते हैं कि ये flower class से या flower taxa से, flower taxon से belong करती है. और ये characters usually hidden भी हो सकते हैं, ठीक है. By noting the characters of an unknown organism, it is possible to place it within the classification. For example, if two plants are related, that is in the same genus, and one of the plants is a source of food or drug, there is a reason or chance the other will too, ठीक है. अगर एक genus का की एक species जो है वो source of food या source of drug है, तो चांसेस हैं मैक्सिमम के दूसरी स्पीशी भी उसकी सोर्स ऑफ फूड या सोर्स ऑफ ड्रग है, तो उसको क्रॉस चेक करने के लिए उस पर स्टडीज़ या रिसर्च की जा सकती है. इवन सेकंड एग्जांपल, इवन इफ वन हैज़ नेवर सीन अ पर्टिकुलर ग्रास स्पीशीज बिफोर, वन नोज इट बिलोंग्स टू द फैमिली पोएसी ग्रास फैमिली बिकॉज ऑफ इट्स यूनिक फीचर. पोएसी के यूनिक फीचर्स होते हैं ना, मोनोकॉट है उसका सीड जो है उसमें सिंगल कॉटिलेडन होगा, लीव्स उसके कंपाउंड नहीं होते, सिंपल होते हैं, उसकी जो इनफ्लोरेसेंस है वो स्पेसिफिक होती है, ठीक है. सो क्लासिफिकेशन सिस्टम्स मे हैव लो और हाई प्रेडिक्टिविटी. दिस डिपेंड्स ऑन द नेचर एंड नंबर ऑफ कैरेक्टर्स यूज, जिनकी बेस पे प्रेडिक्शन की जा रही है. सिस्टम्स दैट यूज अ लार्ज नंबर ऑफ रियल लाइफ कैरेक्टर्स टेंड टू बी मोर प्रेडिक्टिव. फॉर एग्जाम्पल, नेचुरल एंड फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन, ये टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन हैं जो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है. Those with low predictive value use fewer real life characters, for example artificial classification. Next is brief history. The history of plant systematics stretches from the work of ancient Greek to modern evolutionary biology. As the field of science, plant systematics came into being only slowly. Early plant lore usually being treated as part of the study of medicine. Later classification and description were driven by natural history and natural theology. The professionalization of botany in 18th and 19th century marked a shift towards more holistic classification methods, eventually based on evolutionary relationships. यानी start में जो क्लासिफिकेशंस आई थी वो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ की बेस पे थी, क्योंकि एथनोबॉटनी की बेस पे लोग जो है वो उसको क्लासिफाई कर रहे थे. जो मतलब आप समझ लें कि जब से लाइफ एग्जिस्ट कर रही है तब से ही क्लासिफाई हो रहे हैं प्लांट्स, लेकिन डिफरेंट बेसिस पे. स्टार्ट में जो प्लांट्स हैं लोग उसको ज़्यादातर मेडिसिनली यूज़ करते थे, और बाकी अपनी घरेलू ज़रूरियात के लिए भी करते होंगे, तो उसी बेस पे उन्होंने क्लासिफाई किया. देन विद द पैसेज ऑफ टाइम, फिर नेचुरल थियोलॉजी एंड नेचुरल हिस्ट्री की बेस पे क्लासिफिकेशन स्टार्ट हुई, एंड
मोर रिसेंटली दिस इज ऑल्सो क्लासिफाइड ऑन एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स, और रिसेंटली इसको फिनेटिक बेसिस पे क्लासिफाई किया जाता है. फर्स्टली वी विल स्टडी प्री लीनियन टेक्सोनोमी. इसको टू थ्री कैटेगरीज में डिफाइड किया गया है. फर्स्ट कैटेगरी इज प्री लीनियन टेक्सोनोमी. सेकेंड जो इसका हिस्ट्री में सेकेंड फेज है उसको लीनियन एरा कहते हैं, और थर्ड वन जो है दैट इज पोस्ट लीनियन. ठीक है, तो अब लीनियस से पहले, क्योंकि लीनियस जो है उसने बहुत इंपॉर्टेंट इसमें डिस्कवरीज की थी, और लीनियन का रोल जो है दैट इज़ अनडिनाइएबल, और बहुत सारी स्पीशीज उसी के नाम से अभी भी जो है वो रिकग्नाइज हैं, उसकी क्लासिफिकेशन पे बेस कर रही है आगे की जितनी भी क्लासिफिकेशंस हैं. तो इसलिए उसकी बेस पे ही हमने हिस्ट्री को भी डिफरेंट थ्री कैटेगरीज में डिवाइड कर लिया है. अब प्री लीनियन टेक्सोनोमी की आगे फर्दर कैटेगरीज हैं, अर्लीस्ट टेक्सोनोमी, द ग्रीक्स एंड रोमन्स, और उसके बाद है द हर्बलिस्ट्स एंड अर्ली टेक्सोनोमिस्ट्स. अर्ली टेक्सोनोमी, अर्लीस्ट टेक्सोनोमी. टेक्सोनोमी इज एज ओल्ड एज द लैंग्वेज स्किल ऑफ मैनकाइंड. द अर्लीस्ट हिस्ट्री इज नॉट फ्रॉम द वेस्ट बट फ्रॉम द ईस्ट. It was not known to the Western world until the Middle Ages and could thus not influence the progress of Western science. In the Eastern world, one of the earliest pharmacopoeias was written by Shen Nung. This was a legendary emperor of China known as the father of Chinese medicine around 3000 BC. BC stands for before Christ, Qabl al-Masih. इट इज़ बिलीव टू हैज इंट्रोड्यूस्ड एक्यूपंक्चर. एक्यूपंक्चर जो है ये पेंस के जरिए इलाज किया जाता है डिफरेंट डिजीज का. ही वॉन्टेड टू एजुकेट हिज पीपल इन एग्रीकल्चर एंड मेडिसिन एंड इज सेड टू हैव टेस्टेड हंड्रेड्स ऑफ हर्ब्स टू टेस्ट देयर मेडिसिनल वैल्यू. द फार्माकोपिया डिवाइन हजबेंडमैन्स मेटीरिया मेडिका, ये इसके फार्माकोपिया का नाम था. ठीक है, इट इंक्लूडेड 365 मेडिसिन्स डिराइव्ड फ्रॉम मिनरल्स, प्लांट्स एंड एनिमल्स. Around 1500 BC, medicinal plants were illustrated on wall paintings in Egypt, which give us knowledge about medicinal plants in old Egypt and their names. In one of the oldest and largest papyrus rolls, papyrus जो है ये wood wood का एक part होता है. ठीक है, उस soft part से लिखने के लिए ये sheets बनाई जाती थी. तो उस उन sheets का ये roll जो है वहाँ पर मिला, different rolls वहाँ पर मिलते हैं. एक रोल का नाम है एबर्स पपायरस. इट प्लांट्स आर इंक्लूडेड एज मेड, उसमें जो है जो जिक्र है दैट वो प्लांट्स जो हैं दोज आर इंक्लूडेड एज मेडिसिन फॉर डिफरेंट डिजीजेस. दे हैव लोकल नेम्स सच एज सिलेरी ऑफ द हिल कंट्री एंड सिलेरी ऑफ द डेल्टा. ये डिफरेंट स्पीशीज हैं सिलेरी की, एपीएससी फैमिली की, दैट इजिप्शियन डॉक्टर्स हैड टू बी एबल टू डिस्टिंग्विश इन द फील्ड. देन इसी प्रीलिनियन टेक्सोनोमी में सेकंड फेज है ग्रीक्स एंड रोमन्स का. फर्स्ट में ईस्ट है. ठीक है, ईस्ट में चाइनीज साइंटिस्ट आ गए, फिर उसके बाद ये मिस्र का जिक्र है, फिर ग्रीक रोमन्स जो हैं, ग्रीक्स एंड रोमन्स जो हैं उनमें एरिस्टोटल, थियोफ्रास्टस, डियोस्कोरिडेस, प्लाइनियस आ जाते हैं. एरिस्टोटल जो है इन वेस्टर्न साइंटिफिक टेक्सोनोमी, द ग्रीक फिलोसोफर एरिस्टोटल वॉज द फर्स्ट टू क्लासीफाई ऑल लिविंग थिंग्स. ये टेक्सोनोमी जो है, ये क्लासिफिकेशन जो है, इसमें सिर्फ प्लांट्स की नहीं अलग से क्लासिफिकेशन हुई स्टार्ट से ही, जैसे लीनियस ने भी एनिमल्स की भी की थी क्लासिफिकेशन, मिनरल्स की भी की थी, इसी तरह बाकी साइंटिस्ट भी ऑल द ऑर्गेनिजम्स जितने भी थे उनको क्लासिफाई करते रहे हैं. लेकिन हम यहाँ पे मेजरली प्लांट्स वालों को ही चूज़ कर रहे हैं, चाहे वो कॉमन में आ रहे हैं चाहे वो स्पेसिफिक में आ रहे हैं. देन सेकेंड इज थियोफ्रास्टस. दिस ही वॉज अ स्टूडेंट ऑफ एरिस्टोटल एंड प्लेटन. He wrote a classification of all known plants in De Historia Plantarum. ये जो इटैलिक की हुई है, ये सारी बुक्स के नेम्स हैं, which contain 480 species. His classification was based on growth form and will we still recognize many of his plants genera like Narcissus, Crocus, Cornus. This is because Carlos Linnaeus accepted many of his generic names. De Historia Plantarum was used for taxonomic purposes until the Middle Ages in Europe. Then Dioscorides, a Greek physician who traveled widely in Roman and Greek world to gather knowledge about medicinal plants. Between 50 to 70 AD, he wrote De Materia Medica, which contained around 600 species. ये D जो है
ये ग्रीक लैंग्वेज में द THE द को शो करता है, जो हम अब स्पेसिफाई करने के लिए यूज़ करते हैं किसी प्रॉपर नाउन से पहले, ठीक है। तो इसी तरह से उनके उनकी लैंग्वेज में DE द जो है ये यूज़ होता है। डी मेटीरिया मेडिका वॉज यूज इन मेडिसिन अंटिल द 16th century एंड वॉज कॉपीड सेवरल टाइम्स। वन फेमस कॉपी फ्रॉम द 6th century कैप्टन वाइना। द क्लासिफिकेशन इन हिज वर्क इज बेस्ड ऑन द मेडिसिनल प्रॉपर्टीज ऑफ द स्पीशीज। देन प्लाइनियस कम्स, ही वॉज इन्वॉल्व इन द रोमन आर्मी एंड लेटर इन रोमन स्टेट। ही रोट मैनी बुक्स बट द ओनली वन दैट हैज सर्वाइव्ड इन हिज नेचुरल हिस्टोरिया इज हिज नेचुरल हिस्टोरिया, नेचुरलिस हिस्टोरिया, अ वर्क ऑफ 160 volumes। देखें, उसने अपनी लाइफ में इस बुक के 160 volumes लिखे, और हम जो है वो टोटल 6 books नहीं ढंग से पढ़ पाते। और आप जो है मज़े से कहते मैम ये भी याद करना है, वो जो लिखने वाले हैं आप उनका सोचें, उन्होंने लिखा है कितना कुछ, तो हम याद नहीं कर सकते। सिर्फ हमारा तो उतना दिमाग इस्तेमाल नहीं हो रहा जितना इन्होंने लिखने में किया था, लिखने से पहले सर्च करने में किया था। तो आपने तो सिर्फ याद करना है, तो इस तरह के नॉनसेंस क्वेश्चन नहीं किया करें, ठीक है। इन विच ही डिस्क्राइब सेवरल प्लांट्स एंड गेव दैम लैटिन नेम्स। मैनी ऑफ दीज नेम्स वी स्टिल रिकग्नाइज, लाइक पॉपुलस एल्बा, पॉपुलस निग्रा बिकेम लैटिन बिकॉज लैटिन वॉज लेटर कैप्ट फॉर बोटेनिकल साइंस। वी मे कॉल हिम द फादर ऑफ बोटेनिकल लैटिन, यानी बाद में जो लीनियस था उसने लैटिन को ऑफिशियल लैंग्वेज चूज किया था प्लांट्स की नेमिंग के लिए। और यहाँ पे जो प्लाइनस है इसने भी चूंकि लैटिन में नेम्स दिए थे, तो इसके ये वाले नेम्स भी उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं लगी कि इनको रिजेक्ट किया जाए, तो वही नेम्स ऐसा सर्वाइव कर रहे हैं। जिन नेम्स को चेंज करना था, जस्ट जिन नेम्स में कोई प्रॉब्लम था, जस्ट वही चेंज किए गए। तो इस तरह ओल्ड साइंटिस्ट का जो वर्क वर्दी था वो उसी तरह से अभी भी चल रहा है। थर्ड फेज इन प्री लीनियन टेक्सोनॉमी इज द फेज ऑफ हर्बलिस्ट्स, ठीक है। विद द आर्ट ऑफ बुक प्रिंटिंग इन यूरोप न्यू बुक्स कुड बी मेड इन लार्ज नंबर। दिस वॉज द टाइम ऑफ डिफरेंट हर्बल्स रिटन बाय हर्बलिस्ट्स लाइक ब्रनफल्स, बॉक, फर्स, मिटियोलाई, टर्नर, लॉबेल, जिरार्ड, लेकलूज। वी रिकग्नाइज सम ऑफ दीज ऑथर्स इन ब्यूटिफुल प्लांट्स लेटर नेम्ड बाई लीनियस इन द ऑनर ऑफ दैम, लाइक ब्रोनफेल्सिया ऑन द नेम ऑफ ब्रोनफेल्स, देन मिटियोला ऑन द नेम ऑफ मिटियोलाई, लाइक वाइज टर्नरा, लोबेलिया, जिराडिया, फूशिया। दीज आर यूजली नॉट मच ऑफ द ऑफ अ क्लासिफिकेशन इन हर्बल्स, देर इज यूजली नॉट मच ऑफ अ क्लासिफिकेशन इन हर्बल्स एंड द अर्लीस्ट वर्क्स वर मेयरली कॉपिंग थियोफ्रास्टस एंड डियोस्कोरिडेस। विद टाइम द हर्बल्स बिकेम मोर एंड मोर ओरिजिनल विद मोर एलेबोरेटिव वुड कट्स एज इलस्ट्रेशंस। देन फोर्थ फेज इन प्री लिनियन टेक्सोनॉमी इज अर्ली टेक्सोनॉमिस्ट्स। पहले अर्लीस्ट था, ठीक है, स्टार्ट में, और अब जो है वो दिस इज अर्ली, इसमें डिफरेंस है, कंफ्यूज नहीं होना। इट वाज नॉट अंटिल द एंड ऑफ द 16th century द टेक्सोनॉमिक वर्क्स बिकेम ओरिजिनल इनफ टू रिप्लेस द एंशिएंट ग्रीक वर्क्स। वन ऑफ द रीजंस फॉर दिस वाज द डेवलपमेंट ऑफ ऑप्टिक लेंजेस, जिसकी मदद से ज़्यादा डीपली स्टडी किया जा सका प्लांट्स को, ठीक है, या स्पेसिमेंस को। वन ऑफ द अर्लीस्ट ऑथर्स वॉज सीजल पिनो इन इटली, हु इज समटाइम्स कॉल्ड द फर्स्ट टेक्सोनॉमिस्ट। इन 1583 ही रोट डी प्लांटिस, अ वर्क दैट कंटेन 1500 स्पीशीज। हिज क्लासिफिकेशन वॉज बेस्ड ऑन ग्रोथ हैबिट टुगेदर विद फ्रूट एंड सीड फॉर्म एज वॉज दैट ऑफ थियोफ्रास्टस। सम ग्रुप्स दैट ही रिकग्नाइज वी स्टिल एक्नॉलेज लाइक द प्लांट फैमिलीज ब्रासिकेसी, एस्टरेसी, और इसी तरह सीजल पिनियसी भी इसी के नाम से है, सीजल पिनो नाम है ना इसका, ठीक है। और जो सीजल पिनियसी की टाइप जीनस है डेफिनेटली वो भी इसी के नेम से ही चल रही होगी, इसी ने ही उसको नेम दिया होगा। देन आफ्टर सीजल पिनो, टू स्विस बोहिन ब्रदर्स रोट द वर्क पाइनेक्स थिएट्राई बोटैनिकी इन 1623। द वर्ड पाइनेक्स मीन्स रजिस्टर, यानी इन्होंने रजिस्टर किया था स्पीशीज़ को, और उसका नाम भी रजिस्टर ही रखा गया उनकी लैंग्वेज में पाइनेक्स, ठीक है। एंड द वर्क इज़ अ लिस्टिंग ऑफ 6000 स्पीशीज। द बोहिन ब्रदर्स इंक्लूडेड सिनोनिम्स, ये एक उसमें ग्रेट चेंज था, इससे पहले सिनोनिम्स यूज़ नहीं होते थे, लोग कंफ्यूज होते थे कि ये एक ही चीज़ लग रही है और उसके डिफरेंट नेम्स हैं, तो इसने सिनोनिम्स जो हैं वो लेबल किए
कि ये इसी स्पीशी का ओरिजिनल नेम है और ये इसी के सिनोनिम्स हैं. देन द इंग्लिश नेचुरलिस्ट जॉन रे रोट सेवरल इंपॉर्टेंट वर्क्स थ्रू हिज लाइफ. हिज मोस्ट इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन वॉज द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ स्पीशीज एट द अल्टीमेट यूनिट ऑफ टेक्सोनॉमी. इन 1682 ही पब्लिश्ड मेथडस प्लांटेरम नोवा विच कंटेन्ड अराउंड 1800 स्पीशीज, सॉरी 18,000 प्लांट स्पीशीज, अ रिजल्ट ऑफ अ रिलेटिवली नैरो स्पीशीज कॉन्सेप्ट. हिज कम्प्लिकेटेड क्लासिफिकेशन वॉज बेस्ड ऑन मैनी कम्बाइंड कैरेक्टर्स एज अपोज टू अर्लियर टेक्सोनॉमिस्ट. इन फ्रांस जोजफ पिटन डी टॉर्नेफोर्ट कंस्ट्रक्टेड अ बोटेनिकल क्लासिफिकेशन दैट केम टू रूल इन बोटेनिकल टेक्सोनॉमी अंटिल द टाइम ऑफ कार्लस लीनियस. इन 1700 इट पब्लिश्ड इंस्टीट्यूशनस राय हर्बेरिया इन विच अराउंड 9,000 स्पीशीज वर लिस्टेड इन 698 जेनरा. ही पुट प्राइमरी एम्फेसिस ऑन द क्लासिफिकेशन ऑफ जेनरा एंड प्राइमरी एंड मैनी जेनरा वर एक्सेप्टेड बाई लीनियस एंड स्टिल इन यूज टूडे. His plant classification was exclusively based on floral characters and his system was the one used by Linnaeus as a young student. But whereas Tournefort denied the presence of sexuality in plants, but Linnaeus on the contrary based his system on that argument. First time Linnaeus ne sexual characters ko as a character of differentiation use kiya tha. Tournefort ne is प्रेजेंस ऑफ सेक्सुअलिटी इन प्लांट्स से इनकार किया था. यूजुअली इससे पहले इनकार ही किया जाता था, यही कंसिडर किया जाता था कि सेक्सुअलिटी जो है प्लांट्स में एग्जिस्ट नहीं करती है, जस्ट एनिमल्स में एग्जिस्ट करती है. देन द सेकेंड एरा लीनियन एरा द मोस्ट इंपॉर्टेंट एरा. दिस इज द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ मॉडर्न टेक्सोनॉमी. फॉर नॉमेनक्लेचरल रीजंस टू वर्क्स ऑफ कार्लस लीनियस आर रिगार्डेड एज द स्टार्टिंग पॉइंट्स of modern taxonomy. The global flora species plantarum published in 1753 and the 10th edition of Systema Naturae in 1758 including global fauna. The reason for this is that Linnaeus introduced in these books a binary form of species name called trivial names. यानी एक तो उसने scientific names लिखे थे जो कि genus और species name पर मुश्तमिल होते हैं, दूसरे उसने trivial यानी general या common names लिखे थे. तो जनरल या कॉमन नेम्स में जो हैं वो वेरी करते हैं प्लेस टू प्लेस, तो उससे ये कन्फ्यूजन दूर हो गई कि किस स्पीशी का एक्चुअल बोटैनिकल नेम क्या है वो यूनिवर्सल होगा और इसके अलावा जो भी नेम्स हैं वो कॉमन नेम्स हैं वो कहाँ कहाँ पे कौन से हैं जो उसके नज़र में थे वो उसने लिखे, ठीक है. और बाकी उसमें लोकल्स जो हैं वो ऐड कर सकते हैं अपने लोकल प्राइम जनरल नेम्स. The simplicity of Linnaeus' trivial names revolutionized nomenclature and soon binary nomenclature came to place the phrase names. Today every plant of or animal name published before 1753 or 1758 respectively is called pre-Linnaean and is thus not valid. Chahe usko Linnaeus ne hi 1753 ya 1758 se pehle koi naam diya tha kisi plant ko, usko bhi pre-Linnaean hi consider kiya jata hai. Second phase in Linnaean era is transforming botany into a science. Carlos Linnaeus started his career by publishing a system of all living things and minerals in 1735 called Systema Naturae. In this he introduced the sexual system of plants and artificial classification based on the sexual parts of the flowers, the stamens and pistils. In a time when people debated whether plants had sexuality or not, this suggestion from an unknown person not belonging to any classical European school of natural sciences more or less shocked the scientific world. Start mein to isko accept hi nahi kiya gaya iski baat ko, theek hai. Then with the passage of time phir isko accept kiya gaya jab studies mazeed ki gayi, logon ne khud isko confirm kiya ki haan ji sexuality exist karti hai plants mein. In 1735 he published Critica Botanica with rules for the formulation of generic names, कि कैसे आप जेनेरिक नेम्स प्लांट्स को दे सकते हैं, उसके क्या रूल्स हैं. इन द सेम ईयर केम जेनरा प्लांटेरम विद अ लिस्ट ऑफ ऑल नोन जेनरा. पहले उसने रूल्स पे एक बुक लिखी, फिर उसने उनके जो भी जीनस नेम्स लिखे उन पे बुक लिखी. इन सब्सिक्वेंट बुक्स लाइक फंडामेंटा बोटैनिका इन 1736 एंड फिलोसफिया बोटैनिका इन 1751 ही क्रिएटेड रूल्स फॉर स्पीशीज डिस्क्रिप्शंस terminology and even instructions on how to build a proper herbarium cupboard. Linnaeus established many of the rules taxonomists use till date. Terms like corolla, stamens, laments, anther were created by him.
देन वी स्टार्ट पोस्ट लीनियन टेक्सोनॉमी. फर्स्ट फेज ऑफ पोस्ट लीनियन टेक्सोनॉमी इज नेचुरल सिस्टम इमर्जिंग इन फ्रांस. फ्रांस वालों ने जो है फ्रांस वालों को ही स्टार्ट में फॉलो किया. टोर्नेफोर्ट जो साइंटिस्ट था प्री लीनियन एरा में, ठीक है, उसकी जो स्टडीज़ थी और उसकी जो बुक्स थी और उसके जो फार्मूलाज थे पोस्ट लीनियन टेक्सोनॉमी में, जो नेचुरल सिस्टम इमर्जिंग इन फ्रांस वाला फेज था, फ्रांस वालों ने अपने उस फ्रांसिस फोर फादर को ही फॉलो किया. लीनियस को उन्होंने डिनाई कर दिया. फर्स्ट साइंटिस्ट वॉज जॉर्जेस लुइस लैक्रेक डी बुफन. ही वॉज अ स्ट्रॉन्ग क्रिटिक टू लीनियस वर्क. ही फाउंड इट रॉन्ग टू इम्पोज एन आर्टिफिशियल ऑर्डर ऑन द डिसऑर्डरली नेचुरल वर्ल्ड. हिज अप्रोच वॉज टू डिस्क्राइब द वर्ल्ड रादर दैन टू क्लासीफाई. वो कहता था क्लासीफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, बस डिस्क्रिप्शन दें, सिर्फ प्लांट्स को नाम दें और उसके ऊपर वाले टैक्सा की ज़रूरत ही नहीं है. नेक्स्ट इज माइकल एडेमसन रोट फैमिलियस डेस प्लांटिस ऑलरेडी इन 1763. ही लॉन्च द आइडिया दैट इन क्लासीफिकेशन वन शुड नॉट पुट ग्रेटर एम्फेसिस ऑन सम कैरेक्टर्स दैन ऑन अदर्स. यानी कुछ एक करेक्टर्स को लेके एम्फेसाइज नहीं करना चाहिए कि आप सेक्चुअलिटी की बेस पे ही इनको करेक्टराइज कर रहे हैं या कुछ एक को चूज़ कर रहे हैं, बल्कि सबको ही जो है वो इक्वली लेके चलना चाहिए. ग्रेट रेंज ऑफ करेक्टर्स जो है उसको लेके चलना चाहिए. उसने भी क्रिटिसाइज़ किया लीनियस के वर्क को और कंसिडर किया टोर्नेफोर्ट्स क्लासीफिकेशन को, बहुत सुपीरियर कंसिडर किया. एंटोइन लॉरेंट डी जोसू changed the system of plants with his Jandra Plantarum in 1789, in which he launched a natural system based on many characters that came to be a foundation of modern classification. He divided the plants into acotyledons, monocotyledons, dicotyledons and established the family rank in between the ranks of genus and class. ये पहले rank नहीं था. Then Jean Baptiste de Lamarck, इसने theory of Lamarckism दी, ठीक है, जो कि अगेंस्ट थी अगेंस्ट द थ्योरी ऑफ डार्विन. ठीक है, डार्विन वगैरह के अकॉर्डिंग क्या था कि जो नेचुरल कैरेक्टर्स हैं सिर्फ वही ट्रांसफ़र होते हैं नेक्स्ट जनरेशन्स में. लमार्क ने इसको डिनाई किया और उसने कहा कि जो एक्वायर्ड कैरेक्टर्स हैं वो भी ट्रांसफ़र हो सकते हैं. द फ्रेंच साइंटिफिक वर्क द डिवेलपमेंट ऑफ एनाटमी एंड फिजियोलॉजी एंड इम्प्रूव्ड ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स मेड वे फॉर अ न्यू एरा ऑफ टैक्सोनॉमी which was trying to cope with an increasing number of species in a rapidly expanding flora and fauna of the world. जब टेक्नोलॉजी आ गई तो उनको स्टडी करना भी ईजी हो गया और सफ़र करना भी ईजी हो गया. जब आप सफ़र कर सकेंगे तो आप दूसरी जगहों के फ्लोरा और फौना को भी एक्सप्लोर कर सकेंगे, ठीक है, और पास टेक्नोलॉजी आ गई है तो एक्सप्लोरेशन भी ईजी हो गई है. Then rules of nomenclature, one of the first attempts to create rules in botanical taxonomy was made by Augustin Pyramus de Candolle in Theory Elementaire de la Botanique in 1813. There he stated that published names should have priority according to the date of publication, starting the Linnaeus without mentioning a particular year. The English did not follow that rule. On a congress in Paris, 100 botanists adopted the rules in a book by the son Alphonse de Candolle. Lois de nomenclature adoptee from 1867. अब ये ऊपर वाले साइंटिस्ट का सन है, ठीक है, ऑगस्टिन डी कैंडोले का सन एल्फन्स डी कैंडोले जो है उसकी बात हो रही है और उसी की बुक की बात हो रही है. द रूल्स वर देर आफ्टर डिस्कस्ड इन डिफरेंट स्टार्टिंग पॉइंट्स फॉर बोटैनिकल टैक्सोनॉमी वर सजेस्टेड ड्यूरिंग द ईयर्स ऑफ 1891 टू 1898. द जर्मन बॉटनिस्ट ऑटो क्नूडजे पब्लिश्ड द कॉन्ट्रोवर्शियल बुक रेवेजियो जेनरम प्लांटेरम इन विच द अप्लाइड कैंडोलेज लॉज फ्रॉम 18 in which he applied Candolle's laws from 1867 rigidly. He changed 1,000 generic names and 3,000 species names. His strict application of insufficient nomenclature laws and nomenclature mess he made triggered botanists to create a code of botanical nomenclature. यानी इसने इतना mess कर दिया था names में और उसके laws में के बाद में एक कोड ऑफ बोटैनिकल नॉमनक्लेचर जो है वो डेवलप किया गया. साइंटिस्ट को लगा कि हमें एक कोड
डेवलप करना चाहिए कि किस तरह से प्लांट्स को नेम देने हैं, उन सब के नेम्स होने चाहिए। लीनियस ने तो जेनेरिक नेम्स के रूल दिए थे ना, तो इन्होंने जो है वो ओवरऑल पूरे नॉमनक्लेचर के दिए। इन यूरोप दिस वॉज डिसाइडेड ऑन बोटेनिकल कांग्रेस इन वेना इन 1905। ड्यूरिंग दिस मीटिंग द स्टार्टिंग पॉइंट फॉर प्रायोरिटी ऑफ बोटेनिकल नेम्स वॉज सेट टू 1753, द ईयर ऑफ लीनियस स्पीशीज प्लांटेरम, टू स्टेबलाइज रोमन क्लेचर आफ्टर क्रोटजेज रिजिड वर्क। अ लिस्ट वॉज मेड ऑफ वेल एस्टेब्लिश नेम्स, नॉमिना कंजरवेंडा, यानी जो भी नेम्स वेल एस्टेब्लिश थे उनकी लिस्ट बना दी गई। दैट शुड बी कंसिडर्ड ऑल्दो दे डिड नॉट हैव प्रायोरिटी, दैट इज वर नॉट द फर्स्ट नेम्स पब्लिश्ड। इन 1907 अमेरिकन बॉटनिस्ट क्रिएटेड अ कोड फॉर देयर ऑफ देयर ओन वेयर दे इंट्रोड्यूस टाइप स्पेसिमेंस। नो अंटिल 1935 डिड द यूरोपियन एंड अमेरिकन कोड्स मर्ज इन टू वन इंटरनेशनल कोड ऑफ बोटेनिकल नॉमनक्लेचर, ICIBCEN। अब जो इंटरनेशनल कोड फॉर बोटेनिकल नॉमनक्लेचर है ये मर्ज्ड है यूरोपियन और अमेरिकन कोड्स का, ठीक है, और 1935 में इसको मर्ज किया गया। यानी इंटरनेशनल बोर्ड बोटेनिकल इंटरनेशनल कोड फॉर बोटेनिकल नॉमनक्लेचर जो है ये 1935 में बनाया गया। देर आर कंटिन्यूस मॉडिफिकेशन ऑफ द कोड, हर 6 ईयर्स के बाद इसकी कांग्रेस होती है, उस मीटिंग में फिर जो भी रिविजन्स इसमें करनी हो वो कर दी जाती हैं सबकी मुशावरत से। देन थर्ड फेज इज फ्रॉम फिनेटिक्स टू फाइलोजनीज। चार्ल्स डार्विन ओच एल्फ्रेड रसल वेलिस लॉन्च द एवोल्यूशनरी थेरी इन 1858। हाउएवर दिस डिड नॉट अफेक्ट सिस्टमैटिक्स इन द बिगिनिंग। अर्नस्ट हैकल एंड ऑगस्ट विलियम एक्लियर वर टू जर्मन बायोलॉजिस्ट हु स्टार्टेड द कंस्ट्रक्शन ऑफ एवोल्यूशनरी ट्रीज। एवोल्यूशनरी ट्री जैसे आप FSC में और डिफरेंट बुक्स में पढ़ते हैं कि आप जीरो से फर्स्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट करते हैं और फिर उसके बाद उसकी ब्रांचेज ऊपर जाती जाती हैं कि फिर फर्स्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म से पहले क्या कौन से ऑर्गेनिज्म डिवेलप हुए, उसके बाद फिर कौन से ऑर्गेनिज्म्स इवॉल्व हुए, फिर कौन से ऑर्गेनिज्म्स इवॉल्व हुए, तो वो एक ब्रांचेज ऊपर से ऊपर की तरफ बनती जाती हैं जैसे एक ट्री बनता है, ठीक है, तो उसको एवोल्यूशनरी ट्री कहते हैं। क्लैडोग्राम भी इसी तरह से होती है। हैकल एस्टेब्लिश द टर्म फाइलोजनी, हाउएवर द मेन पार्ट ऑफ 20th सेंचुरी वॉज डोमिनेटेड बाई एक्सटेंडिंग फिनेटिक्स, दैट इज लुकिंग फॉर सिमिलैरिटीज एंड डिफरेंसिस टू क्रिएट सिस्टमैटिक्स। नॉट ओनली ग्रॉस मोर्फोलॉजी वॉज यूज टू फाइंड कैरेक्टर्स बट एनाटमी, क्रोमोसोम्स, पोलन बायोकेमिस्ट्री एंड इवेंचुअली प्रोटीन्स वर ऑल्सो यूज। द सिस्टम्स ऑफ प्लांट्स वर नाउ ह्यूज इन फ्लावरिंग प्लांट्स अप्रोचिंग अ क्वार्टर ऑफ अ मिलियन स्पीशीज। मास्टर्स इन प्लांट सिस्टमैटिक्स वर एगन बैमिंग, जॉन हचिनसन, आर्मर्ड तख्ताजान, इसकी क्लासिफिकेशन भी हम पढ़ेंगे, आर्थर क्रॉन्क्विज़िट, इसकी भी इंपॉर्टेंट है क्लासिफिकेशन, हमारे सिलेबस में अगरचे नहीं है, रॉबर्ट एफ थॉर्न, रॉफ डेलग्रेन, इसकी भी इंपॉर्टेंट है। Each are going for different systems built up on many characters and certain parts of the system relying on personal professional experience. It was difficult to test a systematist's theory of a suggested system. The German biologist Willy Henning founded the cladistic era, yani jo evolutionary trees ka era hai, in 1966 by stating that only similarities grouping species, जिसको सेनेप्टोमॉर्फीज भी कहा जा सकता है, यानी ऐसी स्पीशीज जो सिमिलैरिटीज की बेस पे ग्रुप होती हैं, शुड बी यूज्ड इन क्लासिफिकेशन एंड दैट टैक्सा शुड इंक्लूड ऑल डिसेंडेंट्स फ्रॉम वन सिंगल एंसेस्टर, द रूल ऑफ मोनोफाइली, यानी कि इनका जो मोनोफाइलेटिक ओरिजन है। हाइपोथेसिस ऑन सिस्टमैटिक्स शुड नॉट बी टेस्टेड थ्रू क्लैडिस्टिक मैथड्स। दिस न्यू मैथड वॉज कॉन्ट्रोवर्शियल एंड इट लुक It took around 20 years before it started to become established. With the invention of polymerase chain reaction, PCR, which made it economically possible to amplify DNA sequences for use in systematics, and the strong development of computer programs that could handle large data sets, cladistics became more or less the rule of systematic work. Then last जो phase है, that is phylocode. इसमें फाइलो कोड डेवलप किया गया प्लांट्स का कोड, विद द ब्रेक थ्रू ऑफ क्लैडिस्टिक एनालिसिस एंड कंस्ट्रक्शन ऑफ फाइलोजेनेटिक हाइपोथेसिस, द टैक्सोनॉमी बिल्ट ऑन द लीनियन हायरार्किक सिस्टम बिकेम अ मैटर ऑफ इंटेंस डिस्कशन एंड क्रिटिसिज्म। टू जूलॉजिस्ट फ्रॉम USA, केविन डी क्वेडोर्स एंड जैक्वेस गोदियर,
स्टार्टेड द डिस्कशन इन द 1990s एंड लेड द थियोरेटिकल फाउंडेशन टू अ न्यू नॉमेनक्लेचर कोड फॉर ऑल द ऑर्गेनिजम्स द फाइलो कोड. उस न्यू नॉमेनक्लेचरल कोड को क्या कहते हैं, फाइलो कोड. अ मीटिंग इन हार्वर्ड इन 1998 ड्रू आउट द लाइन्स फॉर अ फाइलो कोड एंड अ फर्स्ट ड्राफ्ट वॉज पब्लिश्ड ऑन द वेब इन 2000. इट रिफ्लेक्ट्स अ फिलोसफिकल शिफ्ट फॉर नेमिंग स्पीशीज एंड सब्सिक्वेंटली क्लासिफाइंग दैम इन टू हायर टैक्सा टू नेमिंग बोथ स्पीशीज एंड क्लेड्स. द मेन आइडिया विद द फाइलो कोड इज दैट ओनली स्पीशीज एंड क्लेड्स शुड हैव नेम्स एंड दैट ऑल रैंक्स अबव इट आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम नॉमेनक्लेचर. दिस द एम इज टू चेंज करंट नेम्स एज लिटल एज पॉसिबल एंड टू बिल्ड द स्टेबिलिटी ऑन क्लेड्स रादर दैन ऑन द रैंक. द फाइलो कोड इज स्टिल ओनली अ ड्राफ्ट. इसको अभी अप्लाई नहीं किया गया. हम जो है वो इंटरनेशनल कोड ऑफ बोटैनिकल नॉमेनक्लेचर को ही यूज़ करते हैं. अभी फाइलो कोड को हम यूज़ नहीं करते नॉमेनक्लेचर को स्टडी करने के लिए. देन इट कम्स डिफरेंट सिस्टम्स ऑफ क्लासिफिकेशन. वी हैव फाइव डिफरेंट सिस्टम्स ऑफ क्लासिफिकेशन. आर्टिफिशियल सिस्टम, मैकेनिकल सिस्टम, नेचुरल सिस्टम एंड फाइलोजेनेटिक सिस्टम एंड द लास्ट वन इज फिनेटिक सिस्टम. अब इसमें आप देख सकते हैं कि टैक्सोनॉमिक कैरेक्टर्स जो हैं वो किस सिस्टम में कौन से चूज़ किए जाते हैं. फर्स्टली आर्टिफिशियल सिस्टम, इसमें यूज़ ऑफ हैबिट एंड इम्पॉर्टेंस टू मैन यानी एथनोबॉटनी और यूज़ ऑफ हैबिट, इसको आर्टिफिशियल सिस्टम में इम्पॉर्टेंस दी जाती है. देन मैकेनिकल सिस्टम यूजेस वन और अ फ्यू सिलेक्टेड कैरेक्टर्स टू ग्रुप द टैक्सा, जिसको कि साइंटिस्ट ने अपोज किया था कि चंद एक कैरेक्टर्स को नहीं एम्फसाइज किया जाना चाहिए बल्कि बहुत सारे कैरेक्टर्स होने चाहिए. देन नेचुरल क्लासिफिकेशन, इट यूजेस एज मैनी कैरेक्टर एज पॉसिबल टू ग्रुप अ टैक्सा. फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन यूजेस मैनी कैरेक्टर्स एज पॉसिबल प्लस एवोल्यूशनरी इंटरप्रिटेशन, तो ये उससे भी इंपॉर्टेंट हो गया. देन फिनेटिक क्लासिफिकेशन यूज ओवरऑल कैरेक्टर्स, जितने भी पीछे कैरेक्टर्स हैं वो सब प्लस एवोल्यूशन वाले भी उसमें ही आ जाएंगे प्लस नेचुरल इंटरप्रिटेशन. तो इसलिए अब फिनेटिक सिस्टम इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड द मोस्ट रिसेंट वन. अब ये आर्टिफिशियल सिस्टम जो है ये मैंने आपको बता दिया कि इसमें क्या होता है. इसके एग्जाम्पल्स में थियोफ्रास्टस एंड जॉन रे एनरी सीजर पिनस कैपर बोहिन आ जाते हैं. देन मैकेनिकल सिस्टम, द इसमें आगे जो लिखा हुआ है पीरियड एंशियंट अबाउट 300 BC टू अबाउट 1580 AD. BC इज़ बिफोर क्रिस्ट, AD इज़ एनो डोमिनी, इट मींस आफ्टर क्रिस्ट. ठीक है, ये सन ईसवी तक जाता है, बिफोर क्रिस्ट से शुरू हुआ था. ठीक है, जो मैकेनिकल सिस्टम है इट स्टार्ट फ्रॉम अबाउट 1580 यानी जहाँ से पिछला सिस्टम एंड हुआ और इट एंड्स इन 1760 AD मीन एनो डोमिनी यानी आफ्टर क्रिस्ट, या आप इसको कह सकते हैं सन ईस्वी जो आजकल चल रहे हैं हमारे ईयर्स. मैकेनिकल सिस्टम हमने देख लिया है कि इसमें जो है हैबिट एज वेल एज ऑर्गन ऑफ फ्रूटिफिकेशन वगैरह कंसिडर होते हैं. एग्जाम्पल ऑफ मैकेनिकल सिस्टम इज कार्लस लीनियस सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन. ठीक है, इसकी जो बुक है वो हम इसमें मेंशन करेंगे. इसका सिस्टम क्यों इंपॉर्टेंट है, बिकॉज इट लेड टू यूज़ ऑफ बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर टू आइडेंटिफाई ईच स्पीशीज. कोई भी पर्सन जो मर्जी लैंग्वेज यूज़ करे, अब उसको पता है कि इंटरनेशनली कौन सी लैंग्वेज, लैटिन लैंग्वेज और जो नॉमेनक्लेचर है वो यूज़ हो रहा है, और उसके अलावा सारे कॉमन नेम्स जो हैं वो उसके अलावा हैं. ठीक है, इसलिए उनकी बेस पे मिसलीड नहीं होना. देन हाउ टू राइट अ जीनस एंड स्पीशीज नेम, ये रूल्स भी इसने बताए. ठीक है, कि जीनस नेम जो है वो किस तरह लिखना है, स्पीशी नेम किस तरह लिखना है, और जीनस नेम सारा का सारा जो है उसमें वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा और बाकी स्मॉल होंगे, स्पीशी नेम पूरा का पूरा स्मॉल होगा. अगर आप एक ही स्पीशी को बार बार लिखना पड़ रहा है, आप किसी एक ही स्पीशी के ऊपर कुछ लिख रहे हैं लाइक एलियम स्टाइवम गार्लिक का साइंटिफिक नेम है, इसको आप लिख रहे हैं, तो फर्स्ट टाइम आप इसको जब लिखेंगे तो एलियम स्टाइवम लिखेंगे. एक क्वेश्चन के आंसर में फ़र्ज़ करें आप ये लिख रहे हैं या एक आप इसके ऊपर ऐसे लिख रहे हैं, तो आप फर्स्ट टाइम इसको एलियम स्टाइवम लिखेंगे, उसके बाद आप इसको ए डॉट स्टाइवम लिखेंगे. इससे पता लगता रहेगा कि ये जो पीछे इसकी जीनस है एलियम, ये उसी की कंटिन्यूएशन है. ठीक है, देन ओरिजिनल लीनियर की जो क्लासिफिकेशन है इसमें इसने क्या किया था,
किस स्टेमंस की बेस पे ये इसने क्लासिफाई किया था। इसकी 24 तकरीबन क्लासेस हैं, मोन एंड्रिया इसमें वन स्टेमन है, डाई एंड्रिया में टू स्टेमन हैं, देन ट्राई एंड्रिया, टेट्रा एंड्रिया, पेंट एंड्रिया, हेक्स एंड्रिया, हेप्ट एंड्रिया, ऑक्ट एंड्रिया, यानी स्टेमंस के नेम्स की बेस पे कि किस स्पीशी में कितने स्टेमन है उसके हिसाब से ये उसमें आ जाएंगे। ठीक है, इन एंड्रिया 9 में आ जाएंगे, फिर उसके बाद 10 में डिकेंड्रिया, दो डिकेंड्रिया, आइसो सेंड्रिया, पोली एंड्रिया, डाई डिनेमिया, टेट्रा डिनेमिया, मोनाडेल्फिया, डायडेल्फिया, पोलीडेल्फिया, सिंजेंसिया, गाइनेंड्रिया, मोनेशिया, डायोशिया, पोलीगैमिया, क्रिप्टोगैमिया। ठीक है, ये 24 हो गए इसकी बेस पे। अब इसके बीच में आप देखें स्टेमन्स जो हैं वो 12 तक आए हैं, और उसके बाद क्लास 12 जो है आइसोसेंडिया फ्लावर्स विद 20 और मोर स्टेमन्स, उसके बाद पोली एंड्रिया में फ्लावर्स विद मैनी स्टेमन्स आ गए, देन डाइडिनेमिया में फ्लावर्स विद 4 स्टेमन्स, टू लॉन्ग एंड टू शॉर्ट, यानी 4 स्टेमन्स वाली क्लास ऊपर भी है लेकिन उसमें सिमिलर आएंगे, और यहाँ पे टू लॉन्ग और टू शॉर्ट यानी जो डिफरेंस है वो इसमें आ जाएंगे। देन टेट्रा डायनेमिया फ्लावर्स विद 6 स्टेमन, 4 लॉन्ग एंड 2 शॉर्ट, यानी जितनी उसने टाइप्स स्टडी की उसने सबको कैटेगराइज कर दिया। मोनाडेल्फिया में फ्लावर्स विद द एंथर सेपरेट बट द फिलामेंट्स यूनाइटेड एट द बेस, डायडेल्फिया फ्लावर्स विद द स्टेमन्स यूनाइटेड इंटू टू ग्रुप्स, पोलीडेल्फिया में फ्लावर्स विद द स्टेमन्स यूनाइटेड इंटू सेवरल ग्रुप्स, सिंजेंसिया फ्लावर्स विद 5 स्टेमन्स हैविंग एंथर्स यूनाइटेड एट द एजेस, गाइनेंड्रिया फ्लावर्स हैविंग स्टेमन्स यूनाइटेड टू पिस्टल्स, मोनोएशिया मोनोएशियस प्लांट्स आ जाएंगे इसमें जिसमें एक ही प्लांट के ऊपर मेल फीमेल सेक्स ऑर्गन होते हैं, डायोशिया में डायोशियस प्लांट्स आएंगे जिसमें मेल प्लांट अलग होता है फीमेल प्लांट अलग होता है, यानी एक प्लांट सिर्फ मेल प्लांट होता है, इसको सिर्फ मेल ऑर्गन्स वाले फ्लावर्स लगेंगे स्टेमन्स वाले और उसमें कार्पल नहीं होगा, दूसरे प्लांट पे सिर्फ कार्पल्स वाले फ्लावर्स लगेंगे उस पर स्टेमन्स नहीं होंगे। देन क्लास 23 इज पोलीगैमिया जिसमें पोली गैमो डायोशियस प्लांट्स होते हैं, देन क्रिप्टोगैमिया ऑर्गेनिजम्स दैट रिजेंबल प्लांट्स बट डू नॉट हैव फ्लावर्स, ऑर्गेनिजम्स दैट रिजेंबल प्लांट्स बट डू नॉट हैव फ्लावर्स विच इंक्लूडेड फंजाई एलजी फर्न्स एंड ब्रायोफाइट्स, यानी इस ये जो लोअर प्लांट्स हैं इसको उसने क्रिप्टोगैमिया में स्टडी किया जो कि सीडलेस प्लांट्स हैं, सीडलेस प्लांट्स भी इनको कहा जाता है। ठीक है, द रैंकिंग फॉर प्लांट्स हैज चेंज सिंस लीनियस बेस्ड हिज क्लासेस ऑन द नंबर ऑफ स्टेमन्स एंड पिस्टल्स ऑफ अ प्लांट, तो इसलिए बाद में ये चेंज हो गई लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस है क्योंकि ये सेक्सुअल कैरेक्टर्स इसने जिस तरह से डिस्क्राइब किए ये अभी भी मॉडर्न टेक्सोनॉमी में इसी तरह से यूज़ होते हैं। देर इज़ अ फन फैक्ट अबाउट द टेक्सोनॉमी ऑफ लीनियस, मैनी पीपल अज्यूम लीनियस इन्वर्टेड रैंकिंग टेक्सोनॉमी, इन एक्चुअलिटी द लीनियस सिस्टम इज सिंपली इज वर्जन ऑफ ऑर्डरिंग, उसने सिर्फ तरतीब दी थी उसने इन्वेंट नहीं किया था इस टेक्सोनॉमी को, एक्चुअली ये प्लेटो और एरिस्टोटल की तरतीब थी, एरिस्टोटल और प्लेटो की जो ऑर्डरिंग थी ठीक है उसी को उसने जो है वो उनकी प्लेटो और एरिस्टोटल की इन्वेंशंस थी, इसने इन्वेंट नहीं किया था, इसने उन्हीं की इन्वेंशंस को स्टडी करके डीपली उन प्लांट्स को ऑर्डर कर दिया था उनकी इन्वेंशंस की बेस पे। देन थर्ड सिस्टम इज नेचुरल सिस्टम स्टार्ट्स फ्रॉम पीरियड सी ए 1760 टू 1880 एडी। अब ये सी ए क्या है, दिस इज द एब्रीविएशन ऑफ सिरका, सिरका जो है ये भी इनकी लैंग्वेज में अबाउट को कहते हैं ठीक है, तो हम इसको अबाउट भी लिख सकते हैं कि दिस पीरियड स्टार्ट्स फ्रॉम अबाउट 1760 टू अबाउट 1880 एडी सन ईस्वी। दिस सिस्टम वॉज बेस्ड ऑन ओवरऑल मॉर्फोलॉजिकल एंड एक्सटर्नल रिजेंबलेंसेज ऑफ प्लांट्स, बेंथम एंड हुकर एंड डी कैंडोले के सिस्टम जो है वो उसकी एग्जाम्पल्स हैं, इसमें बेंथम एंड हुकर का ये सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन दिया हुआ है। स्पर्मेटोफाइट्स यानी सीड बेयरिंग प्लांट्स को इसने क्लासीफाई किया था, फर्स्टली इसने बताया कि देर आर 3 डिवीजन्स ऑफ स्पर्मेटोफाइट्स, डाइकोटिलीडन्स, जिम्नोस्पर्म्स एंड मोनोकोटिलीडन्स, ये 3 डिवीजन्स इसने डिस्क्राइब की ठीक है। उसके बाद डाइकोटिलीडन्स की फिर फर्दर 3 क्लासेस बताई, पोलीपेटली, गैमोपेटली एंड मोनोक्लेमाइडी। देन पोलीपेटली जो है उसकी फिर आगे इसने सीरीज बताई ठीक है, इसने क्लास के बाद फैमिली नहीं बल्कि सीरीज बताई। अब इसकी 3 सीरीज हैं, थैलमी, फ्लोरी
और डिस्की फ्लोरी एंड कैलासी फ्लोरी, देन थैलेमी फ्लोरी जो है इसके ऑर्डर्स हैं रेनेलीस, पराइटेलीस, पोलीगलेली, पोलीगलिनी, कैरियोफिलिनी, ग्यूटिफ्रिलीस, मालवेलीस। देन डिस्की फ्लोरी के ऑर्डर्स हैं ग्रैनियलीस, ओलेकेलीस, सेपिनडेलीस, कैलेस्ट्रेलीस। देन कैलिसी फ्लोरी के ऑर्डर्स हैं रोजेलीस, मिर्टेलीस, पैसीफ्लोरेलीस, फाइलोक्लेडेलीस, सॉरी ये नेम थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, सॉरी, अम्बेलेलीस। देन गैमोपेटली सीरीज जो है इसके फिर थ्री गैमोपेटली जो है क्लास है इसकी थ्री सीरीज हैं, इनफ्री, हेट्रोमिरी एंड बायकार्पेलेटी। अब इनफ्री के थ्री ऑर्डर्स हैं रूबियलीस, कंपेनेलीस, एस्ट्रेलीस। देन हेट्रोमेरेसी के थ्री ऑर्डर्स हैं एरिकेलीस, एम्बेनेलीस, प्राइमुलेलीस। देन बायकार्पेलेटी के थ्री ऑर्डर्स हैं गॉन्टियनेलीस, पोलीमोनियलीस, पर्सनेलीस, लेमियलीस। अब उसके बाद जो डाइकोटिलीडन की थर्ड क्लास है, दिस इज मोनोक्लेमाइडी, इसकी सीरीज जो है वो यहाँ नीचे आके दी हुई है पेज की चौड़ाई कम होने की वजह से, ठीक है, ये इसकी सीरीज है। दीज आर करवेम्बरी, मल्टीविलेटो टोरेस्ट्रीज, मल्टीविलेटो एक्वेटिसी, माइक्रोएम्बरी, डेफनेलीस, एक्लाइमाइडोस्पोरी, यूनिसेक्चुअलीज, ऑर्डिनिस एनोमली, ठीक है। अब उसके बाद आ जाएं जिम्नोस्पर्म्स, जो इसने डिवीजन, जिम्नोस्पर्म इसकी सेकंड डिवीजन है, उसमें फिर थ्री फैमिलीज हैं, नीटेसी, कोनीफ्री एंड साइकेडेसी। फिर जो मोनिकोटिलेडनी इसकी डिवीजन है उसकी फिर आगे क्लासेस ये नीचे दी हुई हैं, दोज आर माइक्रोस्पर्मी, एपिगाइनी, क्रोनेरिएसी, कैल्सिनी, न्यूडिफ्लोरी, एपोकार्पी एंड ग्लूमेसी। नेक्स्ट इज फाइलोजेनेटिक सिस्टम, ठीक है, ये ओवरऑल कैरेक्टर्स के साथ साथ एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स भी इसमें इंक्लूड किया गया है। एडोल्फ एंगलर एंड कार्ल परेंटल टू साइंटिस्ट थे जिनका सिस्टम एंगलर एंड परेंटल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन कहलाता है, और जॉन होचिंसन ने भी उसका सिस्टम जी फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन पे बेस करता है। हमारे सिलेबस में एंगुलर एंड पेरेंटल का है तो हम उसको देखेंगे। एंगुलर एंड पेरेंटल ने प्लांट किंगडम को डिवाइड किया, स्पर्मेटोफाइटा जो उसमें एम्ब्रियोफाइटा या सीड बियरिंग प्लांट्स थे उनको लेके, बाकी को उसने साइड पे कर दिया। स्पर्मेटोफाइटा की उसने क्लासिफिकेशन की, जिम्नोस्पर्म्स को सेवन ऑर्डर्स में डिवाइड किया, साइकेडोफिलिकेलीस, साइकेडेलीस, नीटेलीस, जिंकोएलीस, कोनीफिरेलीस, कॉर्डिएटेलीस, नीटेलीस। फिर एंजियोस्पर्म्स की इसने टू क्लासेस बनाई, मोनोकॉट्स, डाइकॉट्स। मोनोकॉट्स में 11 ऑर्डर 45 फैमिलीज हैं, डाइकॉट्स में 44 ऑर्डर 261 फैमिलीज हैं। और आगे डाइकॉट जो हैं उसमें से आर्किक्लाइमेडी इसमें 33 ऑर्डर्स हैं और मेटाक्लाइमेडी इसमें 11 ऑर्डर्स हैं, ठीक है, ये उसकी सब क्लासेस आप कह सकते हैं कि डाइकॉट के आगे फर्दर सब क्लासेस हैं। देन फिनेटिक सिस्टम, इसमें एवोल्यूशन को भी तमाम कैरेक्टर्स के साथ एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप और साथ में नेचुरल कैरेक्टर्स को भी प्लस कर लिया गया। दिस सिस्टम इज़ बेसिकली बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल्स ऑफ न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी। न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी क्या है ये हम अभी पढ़ते हैं आगे, ठीक है। इसकी एग्जाम्पल में तख्ताजान सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है, मैग्नोलियोफाइटा उसने जो है प्लांट्स की क्लासिफिकेशन की, तो मैग्नोलियोफाइटा को उसने स्टार्ट में डिवीजन लिया और उसकी फिर आगे टू क्लासेस ली। फर्स्ट क्लास इज मैग्नोलियोप्सिडा, सेकेंड क्लास इज लिलियोप्सिडा, ठीक है। मैग्नोलियोप्सिडा हैज डायकोटिलीडनस प्लांट्स, लिलियोप्सिडा आर द मोनोकोटिलीडन्स। मोनोकोटिलीडन्स या लिलियोप्सिडा की थ्री सब क्लासेज हैं वो नीचे हैं। अभी जो है हम देखते हैं मैग्नोलियोप्सिडा या डायकोटिलीडन्स की जो सेवन सब क्लासेज हैं, मैग्नोलियाइडी, रेनन्क्लाइडी, हिमहमीलाइडी, केरियोफिलाइडी, डिलेनाइडी, रोजियाइडी एंड एक्सटेराइडी। अब मैग्नोलियाइडी जो है इसमें फर्स्ट वन इज मैग्नोलियनी,
ठीक है, और इसमें फाइव ऑर्डर्स हैं, मैग्नोलियलीज एक ऑर्डर है इसका जो बताया हुआ है, और उसके बाद है एरिस्टोलोकियलीज, ठीक है, ये 1 to 5 यानी कि एक ऑर्डर और फिर फिफ्थ ऑर्डर बता दिया है, 2, 3, 4 जो है वो इसके बीच में आएंगे। देन रिफ्लेसियनी, इट हैज़ फॉर 1 ऑर्डर, देन निम्फेनी इट हैज़ 2 ऑर्डर, ये क्लासेस हैं, ठीक है। देन रेनन्कुलाइडी हैज़ 1 क्लास, रेनन्कुलिनी इट हैज़ 3 ऑर्डर्स, एक रेनन्कुलेलीज ऑर्डर होगा इसमें, बाकी 2 ऑर्डर्स होंगे। हिमेमिलाइडी क्लास हैज़ 2 सब क्लासेस, हिमेमिलाइडिनी एंड जुगलैंडिनी। हिमेमिलाइडिनी में 12 ऑर्डर्स हैं, फर्स्ट इज़ ट्रोकोडेंड्रेलीज और फिर 11th तक स्किप हैं, और 12th वन इज़ लैटिनेरियलीज। जुगलैंडिनी में 2 ऑर्डर्स हैं, देन कैरियोफिलाइडी, इसमें कैरियोफिलेनी और प्लम्बेजिनेनी 2 क्लासेस हैं, और सॉरी 2 फैमिलीज हैं क्लासेस, तो कैरियोफिलाइडी क्लास है, ठीक है। अब हर फैमिली को हम देखते हैं, कैरियोफिलेनी में 2 ऑर्डर्स हैं, कैरियोफिलेलीज एंड पॉलीगोनेलीज। प्लम्बेजिनेनी फैमिली जो है इसमें 1 ऑर्डर है, प्लम्बेजिनेलीज। देन डाइलेनियडी, डाइलेनेनी इसमें 1 क्लास है, देन सेकंड इज एरिकेनी, थर्ड इज मालवेनी। डेलेनियनी में 8 ऑर्डर्स हैं, डेलेनियलीज एंड सेलिकेलीज, एग्जाम्पल्स बताई हुई हैं। एरिकेनी में 3 ऑर्डर्स हैं, मालवेनी में 3 ऑर्डर्स हैं। देन रोजाइडी क्लास में 4, 5, 6 फैमिलीज हैं, रोजेनी, मेटेनी, रुटेनी, एरेलियनी, सिलेस्ट्रेनी, प्रोटियनी। रोजेनी हैज 6 ऑर्डर्स, 6 ही फ्रेगेलीज, निपेंथेलीज एंड 4 अदर्स। देन मिटेनी हैज 1 ऑर्डर, रुटेनी हैज 4 ऑर्डर्स, एरिलियनी हैज 2 ऑर्डर्स, किलेस्ट्रेनी हैज 5 ऑर्डर्स। देन एस्टेराइडी क्लास हैज 3 फैमिलीज, निटेनियनी, लेमियलनी, एस्ट्रेनी। अब नीटे जेंशियनी, सॉरी जेंशियनी हैज 4 ऑर्डर्स, जेंशियलीज एंड लोजेलीज, इसके अलावा 2 और हैं। लोमियलनी हैज 3 ऑर्डर्स, एस्ट्रेनी हैज 3 ऑर्डर्स। देन जो लिलियोप्सिडा या मोनोकोटिलीडन्स, इट हैज 3 सब क्लासेस। अब इसकी सब क्लासेस कौन सी हैं? एलिस्मिटाइडी, लिलीडी एंड एरिकिडी। एलिस्मिटाइडी में 1 आगे आ जाएगी फैमिली। एलिस्मेटेनी इट हैज 2 ऑर्डर्स, लिलाइडी हैज 5 फैमिलीज, ट्राई यूरिडेनी, लिलियनी, जुनकेनी, कोमेलिनेनी, जिंजीबरेनी, ऑर्डर्स इनके साथ लिखे हुए हैं। देन एरिकिडी इट हैज 2 फैमिलीज, एरिकिनी एंड एरिनी। देन ये हमारे सिस्टम्स ऑफ क्लासिफिकेशन ख़त्म हो गए हैं। नाउ वी विल स्टडी द ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी, जिसकी बेस पे फिनेटिक क्लासिफिकेशन होती है। इट इज़ अ कंपैरेटिव साइंटिफिक प्रोसीजर दैट इन्वॉल्व्स कंपेयरिंग अ लार्ज नंबर ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वन ऑर्गेनिज्म विद द सेम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द अदर यूजिंग स्टैटिस्टिकल मेथड्स एंड कंप्यूटर टेक्नोलॉजी। द टेक्सोनॉमिक यूनिट्स आर देन अरेंज इनटू टैक्सा ऑन द बेसिस ऑफ देयर अफिनिटीज। यानी इसमें जो फिनेटिक सिस्टम है उसमें हम तमाम कैरेक्टर्स के साथ साथ एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को भी स्टडी करते हैं, नेचुरल कैरेक्टर्स को भी स्टडी करते हैं। तो जब इतना ह्यूज डाटा होगा तो उसको स्टडी करने के लिए कोई स्टैटिस्टिकल सॉफ्टवेयर होना चाहिए, कंप्यूटर टेक्नोलॉजीज़ की बेस पे उसको इजीली हम स्टडी कर सकते हैं। तो उसको हम कैसे जो है क्लासिफिकेशन करते हैं? बाय न्यूमेरिकल टेक्सोनॉमी। द ऑब्जेक्ट्स टू बी क्लासिफाइड आर नोन एज ऑपरेशनल टेक्सोनॉमिक यूनिट्स। यानी हम जिन ऑब्जेक्ट्स को स्टडी करते हैं, या फर्ज करें जो कोई एक पैरामीटर हमने लिया है, लेंथ ऑफ प्लांट या नंबर ऑफ लीव्स पर प्लांट, तो ये हमारे टेक्सोनॉमिक यूनिट्स होंगे, ठीक है। दे मे बी, या हम स्पीशीज को भी टेक्सोनॉमिक यूनिट्स ले सकते हैं, जनरा, फैमिली, हायर रैंकिंग टेक्सोनॉमिक ग्रुप्स को भी हम टेक्सोनॉमिक यूनिट्स के तौर पर ले सकते हैं, कि हम
कौन सा टेक्सोनोमिक ग्रुप जो है उसको एज यूनिट ले रहे हैं, कि हम स्पीशीज़ को स्टडी कर रहे हैं तो हमारी स्पीशीज़ या टेक्सोनोमिक यूनिट होंगी, अगर हम डिफरेंट जनरा को स्टडी कर रहे हैं उनकी सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंसेस स्टडी करना चाह रहे हैं, तो हमारा जो जो जनरा है वो ऑपरेशनल टेक्सोनोमिक यूनिट्स OTUs होंगे, ठीक है। इसी तरह बाकी द करेक्टर्स आर न्यूमेरिकली रिकॉर्डेड, यानी हम न्यूमेरिकली करेक्टर्स को रिकॉर्ड करेंगे, ऐसे नहीं लिखेंगे कि अगर हम लीफ सरफेस को ले रहे हैं तो हम ये नहीं लिखेंगे कि इट इज़ हेयरलेस, या हम ये नहीं लिखेंगे कि इट हैज़ न्यूमरस हेयर्स, या हम काउंट करके लिखेंगे कितने हेयर्स हैं, या हम स्कैरी हेयर्स लिखेंगे, ऐसे नहीं। हमने इसको न्यूमेरिक डाटा देना है, न्यूमेरिकली रिकॉर्ड करना है। लाइक ये एग्जांपल दी हुई है कि हेयरलेस हमारे पास जितने भी टाइप्स आएंगी ना, कि हमने लीव्स पे हेयरीनेस का कैरेक्टर जो स्टडी करना है, तो उसमें हम पहले देखेंगे कि हमारे पास हेयरीनेस का कैरेक्टर जो है वो किस किस फॉर्म में आ रहा है। हेयरलेस है, डेंसली हेयर्ड है, रेगुलरली हेयर्ड है, स्पेयर्सली हेयर्ड है, ये हमने देख लिया कि कुछ लीव्स पे इस ये कैटेगरी आ रही है, मतलब टोटल कैटेगरीज कितनी आ रही हैं, हमने इस कैरेक्टर को उतनी कैटेगरीज में डिवाइड कर लेना है और फिर हर कैटेगरी को एक नंबर दे देना है। फर्ज करें हेयरलेस को हमने 0 दे दिया और स्पेसली हेयर्ड को 1 दे दिया, रेगुलरली हेयर्ड को 2 दे दिया, डेंसली हेयर्ड को 3। तो अभी हमारे कोड वर्ड्स हैं, तो हमने ये कोड्स जो हैं वो फीड करने हैं स्टैटिस्टिकल सॉफ्टवेयर में, हमने जब फीड करने हैं तो हम ये फीड करेंगे, उसकी बेस पे फिर हमें रिजल्ट मिलेगा और ये कंपेयर होंगे, ठीक है। इसी तरह से एक तो मेथड ये है कि हम इस तरह से कर लें, या फिर हम इसको यूँ कर लें कि 0 और 1 कर लें, कि इधर द हेयर्स आर प्रेजेंट और इधर दे आर एबसेंट। अगर एबसेंट है तो हम इसको 0 कह सकते हैं उस करेक्टर को, और अगर प्रेजेंट है तो हम उस करेक्टर को 1 कह सकते हैं, या आप जिस तरह भी 1 को पहले कर लें, मतलब आप प्रेजेंस वाले को 0 कर लें या एबसेंस वाले को 1 कर लें, जैसे भी आप चाहें, ठीक है। लेकिन 0 मस्ट होता है, या तो उसकी तरह कैटेगराइज कर लें 0, 1, 2, 3, अदरवाइज एबसेंस और प्रेजेंस की बेस पे 0 और 1 कर लें। दिस मेथड इज़ यूजुअली इंप्लीमेंटेड इन द फील्ड ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, द सिमिलैरिटी, ये जो 0, 1 वाला, ठीक है। द सिमिलैरिटी, मोर स्पेसिफिकली डिससिमिलैरिटी, इज द डिस्टेंस बिटवीन OTUs इज रिप्रेजेंटेड इन अ मल्टी डायमेंशनल स्पेस वेयर द करेक्टर्स कैन बी विजुअलाइज एज द कोऑर्डिनेट्स। ग्राफ बनते हैं जो हम स्टैटिस्टिकल सॉफ्टवेयर पे जब इनको एनालाइज करते हैं, ये अपनी न्यूमेरिकल वैल्यूज पुट करके, तो फिर उसके बाद जब हम कोई टेस्ट या हम कोई एनालिसिस रन करते हैं तो उसके फिर ग्राफ्स की फॉर्म में हमें रिजल्ट सामने आता है। उसमें डिफरेंट ग्रुप्स बन जाते हैं, जो स्पीशीज जो हैं वो क्लोजली रिजेंबल कर रही होती हैं इस कैरेक्टर, फर्ज करें हेयरीनेस कैरेक्टर की बेस पे, जो स्पीशीज फर्ज करें हम स्टडी कर रहे हैं, स्पीशी हमारा OTU है, तो वो जो क्लोजली रिजेंबल कर रही हैं वो एक सर्कल में या करीब करीब जो हैं वो उनके डॉट्स पैटर्न आ जाएंगे। जो स्पीशीज़ जो हैं इनसे उनके कैरेक्टर्स वेरी कर रहे हैं वो कहीं दूर इकट्ठी हो जाएंगी, एग्रीगेट हो जाएंगी, ठीक है, उनका क्लस्टर कहीं दूर बन जाएगा। अगर कोई थर्ड कैटेगरी है तो उनका क्लस्टर कहीं और इधर साइड पे बन जाएगा। तो इस तरह इस क्लस्टर एनालिसिस हम इन सॉफ्टवेयर के जरिए करते हैं और उससे हमें पता चलता है कि कौन सी स्पीशीज़ कहाँ क्लस्टर बना रही हैं, जो क्लस्टर एक क्लस्टर में बनाएंगी, जो सिमिलैरिटी मैट्रिक्स जिनका सेम होगा, जिनका क्लस्टर एक होगा, इसका मतलब है कि उनमें सिमिलैरिटी इंडेक्स ज़्यादा है, उनमें ज़्यादा सिमिलैरिटी है, और जो दूसरे क्लस्टर वाली हैं वो फर्स्ट क्लस्टर से डिफरेंट हैं, वेरी करती हैं, उनमें डिससिमिलैरिटी ज़्यादा है, और जो सेकंड क्लस्टर में ग्रुप हुई हुई हैं वो आपस में सिमिलर हैं, ठीक है। दिस इज़ ऑल अबाउट टुडेज टॉपिक, आई होप आपको समझ आ गई होगी, और ये हमारा मिड का सिलेबस जो है यहाँ तक एंड हो गया है। नाउ थैंक यू सो मच, गेट रेडी फॉर योर मिड्स एंड उसकी अच्छी सी तैयारी करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।